हेलो गाइस, आज मेरा 14वां दिन है कुत्तों की मदद करने का। ये कुत्ता मेरे घर आया है, रोटी इसे मैं कल खिला के आया था, आज भी खिला रहा हूँ। और मैं आज 10 सब्सक्राइबर बढ़े, इसलिए 10 रोटी तो नहीं खिला सकता, 4-5 कचौड़ी से खिला सकता हूँ और खिला रहा हूँ। और इसकी मैं अच्छे से मदद कर रहा हूँ। अगली वीडियो में आपने देखा होगा, घर में इसलिए नहीं खा पा रही। ले ले।